आज भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो अजमेर स्पेशल यूनिट द्वारा नगर निगम की राजस्व अधिकारी श्रीमती रेखा जेसवानी को 3,000 रुपये की रिश्वत राशि लेते हुए अभी रेड हैंडेड इनके आवास पर ट्रैप किया है। और इसमें परिवादी है कमलेश सिंधी, जो सुभाष उद्यान बजरंगगढ़ के पास गेट नंबर 2 पर ये नींबू पानी और शिकंजी का थैला लगाता है। इस परिवादी को इसके थैला नहीं लगाने देने और इसको डरा धमका कर इसे पिछले 4 माह से राजस्व अधिकारी रेखा जेसवानी मासिक मंथली के रूप में वसूली कर रही थी। परिवादी से प्रथम माह में इसने 5,000 रुपये लेना परिवादी ने बताया है और बाकी 3 माह से ये 3,000 रुपये के हिसाब से ये मंथली वसूल कर रही थी। 4/3/2020 को परिवादी ने ब्यूरो मुख्यालय पर रिपोर्ट दी थी। कल इसका वेरिफिकेशन करवाया गया तो आरोपिया ने इसको पूरे पैसे और पूरी राशि लेकर इसको कल शाम को घर बुलाया था। और परिवादी के घर न पहुंचने पर इसने सुबह पहुंचा था और सुबह भी इसने कहा कि मैं कॉल करके बुलाती हूं, और अभी आज शाम को इसको कॉल करके बुलाया और बड़ी चालाकी से आरोपिया ने रिश्वत राशि इसकी स्कूटी की डिक्की के अंदर रखवाई, जहां से एसीबी टीम द्वारा 3,000 रुपये की रिश्वत राशि बरामद कर ली गई है और कार्रवाई जारी है। श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय मनीष अग्रवाल साहब, श्रीमान DYSP साहब GRP वर्त अजमेर, थानाधिकारी महोदया सुशीला बिश्नोई के निर्देशन पर उर्स के दौरान RPF GRP के द्वारा जॉइंट चेकिंग के दौरान रात्रि में भगवताराम ASI GRP के स्टाफ द्वारा 2 संदिग्ध शख्स नियाज अहमद, अनवर शेख निवासी मुंब्रा मुंबई के रहने वाले थे, जिनके पास में 9 संदिग्ध मोबाइल और 10 सिमें मिली, जिनसे गहनता से पूछताछ की गई तो वो दरगाह बाज़ार से चोरी कर लाना बताया और वापस मुंबई जाने की फिराक में थे। ये छुट्टी के दौरान ये 1/3/2020 को आए थे और रात्रि में वापस मुंबई जाकर ये मोबाइल वहाँ सेल करने के उसमें थे, जिनसे पूछताछ की गई तो इन्होंने दरगाह से चोरी करके लाना बताया। 9 मोबाइल और 10 सिमों को 102 CRPC में जब्त किया गया है। दोनों शख्सों के खिलाफ 151 CRPC में अलग से इस्तगासा मुर्तिब कर संबंधित सर ADM साहब के पेश किया जाएगा और गहनता से इनसे पूछताछ। और कोई मुकदमे इन पे? इनके खिलाफ उनके मुकामी थाने से भी जानकारी करेंगे। अपने GRP थाना अजमेर पर हमने रिकॉर्ड देखा है, इन दोनों के खिलाफ में कोई प्रकरण दर्ज नहीं है। कहाँ के रहने वाले दोनों? ये दोनों ही मुंब्रा मुंबई के रहने वाले हैं। क्या नाम है इनके मेन गैंग का सरगना भी है क्या जो? हाँ सर, ये नियाज अहमद ही इसी ने चोरी किए हैं और मेन सरगना ये नियाज अहमद ही है जो मुंब्रा का रहने वाला है। दूसरे का नाम क्या है? हाँ, दूसरे का नाम अनवर शेख है। ये बस अजमेर में 2 ही आए थे क्या और भी कोई इनकी खुद ये दोनों ही एक ही साथ आना बता रहे हैं और खरीदना ये चोरी के मोबाइल और कुछ खुद भी चोरी करना बता रहा है ये नियाज अहमद। ठीक है सर, आपका नाम का सर, परिचय? मेरा नाम जलाराम हेड कांस्टेबल GRP थाना अजमेर। दिमाग खराब हो जाता है किसका तेरा? आज
ख्वाजा साहब के दरबार में आज 9 रजब है। पाकिस्तानी डेलीगेशन 211 लोगों पर मुश्तमिल एक डेलीगेशन गरीब नवाज़ की बारगाह में हाजिर हुआ है, और जब तक ख्वाजा साहब का हुक्म नहीं होता है कोई नहीं आता है। लिहाजा ये इनकी खुशनसीबी की बात है कि आज इनको इस चौखट पर हाज़िरी नसीब हुई, और गरीब नवाज़ के दरबार में आने के बाद में आज हमने अंजुमन मोइनिया फ़खरिया चिश्तिया खुद्दाम ख्वाजा साहब सैयद ज़ादगान की जानिब से तमाम डेलीगेशन में जितने भी ज़ायरीन यहाँ पर हाज़िर हुए सबका खैर मक़दम किया, और जमीय खुद्दाम ख्वाजा की जानिब से तमाम की दस्तारबंदी की गई, और तबर्रुक़ात हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ की बारगाह के उर्स मुबारक के तबर्रुक़ात जमीय खुद्दाम की जानिब से यहाँ पर तक़सीम किए गए। और दोनों मुल्कों में मेल जोल, आवाम में मेल जोल और भाईचारगी रहे, आपस में ताल्लुक़ात बेहतर हों, इसके लिए तमाम के लिए दरबार में यहाँ पर दुआ की गई, और सबको आने जाने में आसानियाँ पैदा हों। और ये गरीब नवाज़ का मुल्क है, वो भी यहीं का इलाक़ा था, एक लकीर खिंची हुई है, मगर तमाम लोग आपसी भाईचारगी से रहें, ये दरबार में यहाँ पर दुआ की गई, और अमन व अमान दोनों मुल्कों में क़ायम रहे। और जितने भी लोग यहाँ पर हाज़िर हुए हैं, जो मुरादें लेकर के आए हैं ख्वाजा साहब के दरबार से, वो उनकी झोलियाँ गौहर मुराद से भर कर के लेकर के जाएँ, और इनका ये सफ़र मुबारक हो, और आइंदा फिर ख्वाजा साहब अपने दरे दौलत पर बुलाएँ। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान एक ऐसा मद है, सूफ़ी मद, जो तमाम लोगों को एक जगह बिठाने का काम करता है। चाहे कितनी भी नफ़रतें हों, आपस में कितने भी इख्तलाफात हों, लेकिन सूफ़ियों के दरवाज़े पर जाते हैं तो सूफ़ियों का काम ही ये है इंसानियत और मसावात का पैगाम देना। यही पैगाम गरीब नवाज़ ने यहाँ से दिया था, और हम ये दुआ करते हैं कि दोनों मुल्कों के आवाम इसी सूफ़ी इज़म का ये दामन पकड़ कर के तमाम लोग में मेल जोल कायम रहे, और दोनों मुल्कों के भी ताल्लुक़ात बेहतर हों। आपका नाम बताइए। हाजी सैयद मोइन हुसैन, सदर अंजुमन सैयद ज़ादगान। जी सर, ऊपर कर रहे जी सर, क्या मामला दर्ज हुआ, किसने कराया? दिनांक 3/3/2020 को श्रीमती अनिता अग्रवाल, वाइफ ऑफ मनीष अग्रवाल, निवासी ओसवाली कॉलोनी किशनगढ़ अजमेर ने थाने पर उपस्थित होकर एक रिपोर्ट दर्ज करवाई कि 2 लड़के थे जो हमारे घर आए, और उन्होंने हमारे को सोने की माला बताकर हमें कहा कि मेरा बच्चा बीमार है और 5 लाख रुपए अमानत के तौर पर दे दो, और इन सोने को रख लो। तो ये मैडम उनके साथ गए और सोने को सोनार से चेक करवा कर आए, तो इन्होंने जो इनकी माला के अंदर जो नीचे मिनिए लगे हुए थे उनको तोड़ के चेक करवाया, तो असली सोने के थे। तो उसके झांसे में आकर इन्होंने उनको 5 लाख रुपए दे दिए। चोरों 5 लाख रुपए लेके चंपत हो गई। धोखाधड़ी का मुकदमा दर्ज हुआ है। कौन लोग हैं, कोई जानकारी? दोनों अज्ञात हैं, पता अभी चला नहीं है। सर, इसके अनुसंधान वाले थे क्या, कैसे आ गई झांसे में? ये तो वही बता सकती है परिवादी कि भाई ये कैसे आई, बाकी की उसने ये बताया कि मुझे झांसे में लेकर इन्होंने वो सोने की माला दे दी। अनुसंधान जारी है। ठीक।
जी मैम, किस चीज़ का पेपर था? और आज इंग्लिश का पेपर तो बहुत अच्छा गया और 28 क्वेश्चन आए थे। मैम ने जैसे जैसे बताया था हमने वैसे वैसे पेपर करा। बहुत पैराग्राफ भी बहुत इजी थी, स्पीचें भी बहुत इजी थी और बहुत अच्छा पेपर था। पहली बार 12th का पेपर देने जा रहे हैं, किस तरीके के अंदर कितने क्वेश्चन? थोड़ी झिझक थी, थोड़ा डर था, बट अच्छा हुआ पेपर आज। कितने 28 क्वेश्चन आए थे। ठीक है, आपका नाम बता दीजिए। प्रीति राव। इंग्लिश का पेपर था आज, हमारे इंग्लिश का पेपर था, बहुत अच्छा पेपर था। बहुत अच्छा किया हम सब बच्चों ने। कितने क्वेश्चन आए थे? 30 क्वेश्चन आए थे। 28 थे, 28 क्वेश्चन से। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? नहीं, इतनी मतलब दिक्कत, इतना हार्ड पेपर नहीं आया था, इजी पेपर आया था, हर बच्चा कर सकता था। आपका नाम बताइए। गरिमा बेरवा। का पेपर था और किस तरह का पेपर रहा? आज इंग्लिश का पेपर था। हमारी तैयारी बहुत अच्छी थी। 12th के अंदर हमने काफ़ी मेहनत करी थी और वो मेहनत दिख रही है हमारी कि हमने कितनी अच्छी मेहनत करी थी। और बहुत ही इजी पेपर आया था, नॉर्मल से नॉर्मल सब बच्चा भी कर सकता है इस पेपर को। कोई आउट ऑफ कोर्स दिखा? नहीं, कोई भी आउट ऑफ नहीं था, इजी था पूरा। जो भी कोर्स के अंदर था वो सब चीज़ें इसके अंदर आई है। क्या लगता है किस तरीके का रहा पेपर? और पेपर तो बहुत अच्छे से रहा, एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा था हमारा। और बाकी तो आप देख ही सकते हो कितना अच्छा पेपर रहा। मेरा नाम अनवरी बानो है। जी सर, वीडियो कॉन्फ्रेंस आज वीडियो कॉन्फ्रेंस हुई है सर। देखिए, आज एमडी साहब की अध्यक्षता में एक हेल्थ वेलनेस सेंटर जो हमारे हैं उसको लेके एक वीसी का आयोजन किया गया, जिसके सारे ब्लॉक सीएमएचओ, सीएचओ और हमारे हेल्थ वेलनेस सेंटर्स के जो चिकित्सा अधिकारी हैं उनको ये एनसीडी का एक महत्वपूर्ण पार्ट है, जिसके अंदर जो 30 साल से ऊपर के जो भी हमारे आते हैं पेशेंट्स या जो भी हमारे स्क्रीनिंग्स हैं उसका डेटा अपडेट करना होता है। उसका एक सीबैक फॉर्म होता है जिसके अंदर उसका डेटा एंटर करके हम पोर्टल पर चढ़ाते हैं। तो उसके लिए उसका बीपी, ब्लड शुगर और जो हमारा हाइपरटेंशन और जो हमारी जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ है इसका डेटा हमें उसको चढ़ाना होता है। उसी को लेके उसका एनालिसिस किया गया, उसके अंदर समीक्षा की गई, जहाँ जहाँ कमियाँ हैं उसको पूरा करने का निर्देशित किया गया है। बोर्ड की परीक्षाएं विधिवत रूप से प्रारंभ हो गई हैं। माननीय अध्यक्ष जी ने सभी वरिष्ठ अधिकारियों के साथ, सचिव, ओएसडी के साथ इस केंद्र का दौरा किया है और माकूल व्यवस्थाएं हैं। बच्चे से आनंद परीक्षाएं दे रहे हैं और बोर्ड की ये अच्छी उपलब्धियों में कहा जा सकता है। पूरे प्रदेश में कंट्रोल रूम की पूरी व्यवस्था हमारी है। छात्रों को पूरी सुविधा, उनके पेरेंट्स को पूरी सुविधा दी गई है कि कोई भी ऐसी अनुचित कार्रवाई उनको लगे या कहीं से ऐसी सूचना मिले तो वो बोर्ड को अवगत कराएं। बोर्ड तुरंत उसके ऊपर कार्रवाई करेगा। लगभग कितने विद्यार्थी? लगभग 20,60,000 परीक्षार्थी इस बार परीक्षा में भाग ले रहे हैं, 10वीं और 12वीं में मिला करके। और आज करीब 8.5 लाख विद्यार्थी सीनियर सेकेंडरी की प्रारंभ परीक्षा के अंदर परीक्षा में बैठे हैं। काफ़ी स्कूलों का निरीक्षण कर रहे हैं और भी कई टीमें बनाई हैं। सारे राज्य में 200 से अधिक फ्लाइंग्स बनाई हैं जो अलग अलग जगह राज्य में इन केंद्रों का निरीक्षण कर रही हैं और बोर्ड को अवगत करा रही हैं कि कहाँ कैसी स्थिति चल रही है। सब तरफ से शांतिपूर्ण माहौल है, अच्छी परीक्षाएं प्रारंभ हो गई हैं।